6:30 का बहुत ही अद्भुत और सुंदर नज़ारा, कुदरत का अद्भुत नज़ारा। घनघोर घटाएं छाई हुई, बादल छाए हुए और मौसम मानसून के बादल। बहुत ही सुंदर और सुहाना मौसम। ये चारों तरफ काली घटाएं, ये बादल छाए हुए हैं। आज मेघा बरस जाएंगे। ऐसा प्रतीत हो रहा है कि आज मूसलाधार बारिश होगी और इस धरती की प्यास भी बुझेगी।